डिज़ाइन, बहुत सारी और भी चीज़ें। फटाफट से देखेंगे बॉक्स ऐसे ही है, अभी तक उनके बॉक्स में कुछ चेंजेस नहीं हुआ है। एनीवेज फ़ोन निकालते हैं, इसको रखते हैं साइड में और देखते हैं आपको बॉक्स में यहाँ पर क्या कुछ मिलता है। तो यहाँ पर आपको उन्होंने एक बैक केस दे दिया है और सिम इजेक्टर पिन वगैरह कागजात है, साथ में एक बड़ा सा 120 वॉट एडाप्टर मिलता है आपको, जो कि अच्छी बात है कि उन्होंने बॉक्स में दिया है। टाइप सी टू टाइप सी केबल भी आपको दिया है। फटाफट से आते हैं हम हमारे फ़ोन की तरफ और यहाँ से इसको बाहर निकालते हैं। बड़े प्यार से निकालना पड़ेगा क्योंकि फ़ोन बड़ा खूबसूरत है। हमारे पास ये जो कलर है ये ऑरेंज है, वो तो दिख रहा है, बोलने की ज़रूरत नहीं है, एकदम